हाय रे इंसान, तूने अपने लिए रहने के लिए ऊंची ऊंची बिल्डिंगें इमारतें बना ली, गर्मी ना लगे एसी लगा लिए, हमारा घर उजाड़ दिया, सारे जंगल काट दिए, अपनी बिल्डिंग बना लिए हैं, जंगलों को गंदा कर दिया है। पानी दूर दूर तक पानी नहीं है। अब मैं कहाँ जाऊँ पानी पीने के लिए, परेशान। और तुम लोगों को अभी भी चैन नहीं आता, गर्मी में छुट्टियां मनाने तुम हिली एरियाज़ में आ जाते हो, वहाँ खूब गंदगी करते हो, अपनी गर्मी तो शांत कर ले जाते हो, लेकिन हमारे लिए कुछ नहीं छोड़ते हैं। नेचर तो हमारा भी है, पानी वो आप मैला कर देते हो। बड़ी मुश्किल से पानी मिला है पीने के लिए। कृपया करके इसे गंदा ना करें, इसमें बॉटल ना फेंकें। ये मदर नेचर हमारी भी है।